हाय फ्रेंड्स, ये एक इम्पोर्टेंट वीडियो है। आईपीटीवी सेट टॉप बॉक्स का ये साउंड सेटिंग्स का एक ये वीडियो है, क्योंकि आपका आईपीटीवी सेट टॉप बॉक्स का कभी कभी साउंड ड्रॉप हो जाता है। ये सेटिंग्स करने का बाद आपका से साउंड का जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आप एंड्रॉयड सेटिंग्स ओपन करना होगा। आप एंड्रॉयड सेटिंग्स ओपन कीजिए। इसका बाद डिवाइस प्रेफरेंस पे आइए। इसका बाद डिस्प्ले एंड साउंड पे ओके कीजिए। इसका बाद फ्रेंड्स आप एडवांस साउंड सेटिंग्स पे ओके कीजिए। इसका बाद ये 2 नंबर ऑप्शन पे आप ओके कीजिए। आपका पास 1 नंबर ये सिलेक्ट है तो आप 2 नंबर पे कीजिए। 2 नंबर पे करने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है साउंड का, ये प्रॉब्लम 100% वर्क करेगा। आप ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो फ्रेंड्स हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, और आईपीटीवी का कोई प्रॉब्लम है तो हमारा वीडियो पे कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू, जय हिंद। वीडियो आप एंड तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।